गुड मॉर्निंग क्लास. टुडे आई विल टीच यू कूलम्स लॉ इन वेक्टर फॉर्म, एप्लीकेशन ऑन कूलम्स लॉ एंड डिफरेंस बिटवीन डिस्क्रीट चार्ज एंड कंटिन्यूअस चार्ज. मोस्ट प्रोबेबली मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट आर कंफ्यूज्ड इन दिस, विच वन इज डिस्क्रीट चार्ज एंड विच वन इज कंटिन्यूअस चार्ज. हाउ कैन वी आइडेंटिफाई कि विच वन इज कंटिन्यूअस चार्ज और विच वन इज डिस्क्रीट चार्ज. आई विल टीच यू फर्स्ट कूलम्स लॉ वेक्टर फॉर्म. एक्स वाई एक प्लेन है जिसमें दो डिस्क्रीट चार्ज रखा हुआ क्यू वन एंड क्यू टू, जिसका पोजिशन वेक्टर आर वन एंड आर टू है इन एक्स वाई प्लेन. हियर क्यू वन इन टू क्यू टू इज ग्रेटर देन जीरो. That means that is they repel each other. Then force on one due to two. K दोनों का product Q1 into Q2 by separation R21 का whole square into R21 unit vector. R21 unit vector is equal to R21 vector by R21 magnitude. So K Q1 into Q2 by R21 vector ka whole cube into R21 vector. Similarly, force on 2 due to 1, K Q1 into Q2 R12 divided by R12 ka whole cube. This is equation second, this one is first. But we know that R12 is equal to minus R21. R12 is equal to R21, the distance R12 is from 1 from A to B and R21 is from B to A. So they are equal in magnitude but opposite in direction. This value is replaced here. R12 is replaced in the form of R21. Then K Q1 into Q2 R21 by R21 mod whole cube. This is in mod form. So whether R12 and R21 mod both will be equal to each other. This is equation number two. From first and second. F12 is equal to minus F21. This proves that Coulomb's law obeys Newton's third law. Every action have equal and opposite reaction. Second, if it obeys Newton's third law, that means Coulomb's law is a Newtonian force. Hence, K Q1 into K2 by R square can be equated by MA or MG. Third, it is a real force, so it can provide required centripetal force. That means K Q1 into K2 by R square is equal to MG square by R or M omega square by R. When this electron is revolving around the proton or nucleus, it will experience centripetal force. This one is provided to the electron in the form of Coulomb force. Note this one or take a screenshot. Discussion number one, it obeys Newton's third law. It is Newtonian force, so it can be equated. MA is equal to K Q1 into Q2 by R square is equal to MG or MA. Third, it is real force, so it can provide required centripetal force when charged body is moving in circular path. That is K
Q1 into Q2 by R square is equal to MV square by R. Fourth, or M omega square R also. Fourth, it is central force. It is central force. So, it is conservative in nature. Nature में ये conservative होता है. Conserve होता है. It does not depend on the path followed by the charge body. It depends only initial and final position. Now, most important one for numerical point of view. Whenever we would like to determine the force on a charge body, change in position will occur in that charge body whether it is greater or smaller in magnitude. चाहे बड़ा हो या छोटा हो, स्मॉलर हो या छोटा हो, जब हम फोर्स उस पर लगाएंगे तो चेंज इन पोजीशन उसी में होगा. फॉर एग्जांपल मानते हैं क्यू चार्ज बॉडी है, एक -3Q चार्ज बॉडी है, ए और बी है. हम 3Q पर फोर्स लगा रहे हैं तो 3Q ही अट्रैक्ट होगा. अगर क्यू पर फोर्स लगाएंगे तो क्यू अट्रैक्ट होगा. आई वुड लाइक टू फाइंड द फोर्स ऑन 3Q. सो दिस द डायरेक्शन ऑफ दिस फोर्स विल बी B2A. To determine the force on charge body A, then the direction of force will be A to B. Similarly, if Q and 3Q, we would like to determine the force on 3Q, the direction of force will be A to B, because the repulsion will occur in that 3Q and attraction will occur there, that in that minus 3Q. This, here, this is minus 3Q, come magnitude jo hai Q se bada hai, phir bhi change in position isi mein ho raha hai. इसमें भी 3Q का मैग्नीट्यूड Q से ज्यादा है, फिर भी रिपल्सन इसी में हो रहा है. इसे चेंज इन पोजीशन इसी में दिखाएंगे. दूसरा है एप्लीकेशन ऑन कूलम्स लॉ. फर्स्ट, टू आइडेंटिकल चार्ज बॉडी. एप्लीकेशन वन, टू आइडेंटिकल चार्ज बॉडी Q हैविंग चार्ज 10 यूनिट and -40 units separated by distance r. Now they are kept in contact, identical, kept in contact and again separated by distance r. Find the ratio force before and after contact. The initially force will be K 10 into 40 by R square F initial. When they are kept in contact with each other, according to conduction theory, net charge will be 10 plus minus 40, 30. That means they have charge 15 and 15 coulomb, 15 unit. For minus 40 unit, 15 unit and 15 unit and separation R, then F2 is equal to K 15 into 15 by R square. So before and after, the ratio before and after is equal to K 10 into 10 by R square into R square by K into 15 into 15. R square cancel, K se K cancel, 2, 3, 3, 4 by 9. F1 by F2 is equal to 4 by 9. If Q1 into Q2 greater than 0, after contact force will increase. Contact force will increase.
if Q1 into Q2 less than 0 after contact, force will decrease. फोर्स उसमें डिक्रीज करेगा. एट सिक्सटीन, दोनों का साइन अपोजिट है, एक है प्लस एक माइनस. तो देखो फोर्स F1 इज ग्रेटर देन F2. अगर दोनों प्लस होता तो F2 बस विल बी ग्रेटर देन यहाँ होगा. मैंने जब अपोजिट नेचर होगा तो डिक्रीज कर जाएगा फोर्स, और सेम नेचर रहेगा तो फोर्स इंक्रीज कर जाएगा. एप्लीकेशन नंबर टू, बेस्ड ऑन इक्विलिब्रियम. क्वेश्चन Q1 एंड Q2, Q एंड 4Q, टू चार्ज बॉडी सेपरेटेड बाय डिस्टेंस L. Find the position nature magnitude of third charge so that system is in equilibrium. Here Q and 4Q, two point charges are given. The separation between them is L. Find the position of third charge so that system is equilibrium. So for the position, एक रूल है पहला कि if Q1 into position के लिए, if Q1 into Q2 के दोनों का product greater than zero होगा, हम multiply करके देखेंगे कि दोनों greater than zero है या less than zero है, then third charge will lie on the line. Charge will lie on the line if Q1 into Q2 less than 0, then third charge will lie on the line outside towards a smaller charge in magnitude, First point, second, third point. Net force on third charge will be zero. इस तरह से हम उसका पोजिशन निकाल सकते हैं. नेचर के लिए एकमात्र है कि नेचर ऑफ थर्ड चार्ज विल बी जस्ट अपोजिट to the nature of a smaller charge in magnitude. मैग्नीट्यूड में जो स्मॉलर होगा उसके जस्ट अपोजिट होगा. और डायरेक्ट नेचर, पोजिशन, मैग्नीट्यूड, फोर्स ऑन आइदर चार्ज विल बी जीरो फॉर मैग्नीट्यूड. Force on either charge will be zero. Okay. अब ये रूल है पूरा. अब इसको हम सॉल्व करते हैं. पहले दिया हुआ था Q and 3Q, 4Q और टू चार्ज बॉडी सेपरेटेड बाय डिस्टेंस L. Here Q into 4Q is greater than zero. So if capital Q is the third charge, then it will lie on the line between them at a distance of x from Q or L minus x from 4Q.
x, then this one will be equal to L minus x. If Q1 into Q2 is greater than 0, third chair will lie on the line between them. This is not possible here because Q1 into Q2 is not less than 0. Now net force on third charge will be 0. So net force on third charge will be 0. Net force इस पर नेट थर्ड चार्ज ये है, इस पर इसके कारण फोर्स और इसके कारण फोर्स इक्वल होगा, तो इसके कारण फोर्स कितना होगा K, इसका चार्ज Q, इसका चार्ज Q, इसके बीच का सेपरेशन x स्क्वायर इक्वल टू इसके कारण इस पर फोर्स K Q इंटू 4Q बाय L माइनस x का होल स्क्वायर. K से K कैंसल, Q से Q कैंसल, कैपिटल Q से कैपिटल Q. 1 बाय x स्क्वायर इज इक्वल टू 4 बाय L माइनस x का होल स्क्वायर. इसको क्वाड्रेटिक में मत लीजिएगा, जब भी ध्यान दीजिएगा स्टूडेंट कि आप क्वाड्रेटिक फॉर्म में नहीं लाना, इसलिए इसका स्क्वायर रूट कर देंगे. जितना जैसा भी क्वेश्चन हो उसका स्क्वायर रूट करेंगे. 1 बाय एक्स, 4 का 2, एल माइनस एक्स. अब उसके बाद मल्टीप्लाई करेंगे, एल माइनस एक्स इज इक्वल टू 2x, एल इज इक्वल टू 3x, एक्स इज इक्वल टू एल बाय 3. तो पोजिशन मिल गया हमको. उसके बाद हम नेट फोर्स ऑन थर्ड चार्ज विल बी 0 निकाल लिए, पॉइंट हो गया. नेचर क्या होगा, नेचर ऑफ थर्ड चार्ज विल बी जस्ट अपोजिट टू नेचर ऑफ स्मॉलर चार्ज इन मैग्नीट्यूड. क्यू पॉजिटिव है, स्मॉलर क्यू और 4Q में स्मॉलर क्यू है, ये अगर पॉजिटिव है तो क्यू निगेटिव होगा, तो लिखेंगे क्यू विल बी निगेटिव सिंस क्यू इज पॉजिटिव. क्योंकि क्यू पॉजिटिव है इसलिए क्यू निगेटिव होगा. मैग्नीट्यूड में बताए थे कि नेट फोर्स ऑन आइदर चार्ज विल बी 0. अगर आप नोट किए तो ध्यान दीजिए, नेट फोर्स ऑन आइदर चार्ज, या तो इस पर नेट फोर्स 0 कर ले या इस पर नेट फोर्स 0 कर ले, तो इसके कारण इस पर फोर्स K Q into Q, सेपरेशन x का वैल्यू कितना निकला L by 3, तो L square by 9. दिस इज इक्वल टू इसके कारण इस पर फोर्स K फॉर्मूला से Q into 4Q और दोनों के बीच का सेपरेशन है L square. तो K से K कैंसल, L square से L square कैंसल, स्मॉल Q से स्मॉल Q से स्मॉल Q कैंसल. देयरफॉर Q इज इक्वल टू होगा 4Q by 9. Then answer will be Q is equal to minus 4Q by 9 at a distance of L by 3 from Q and 12 by 3 from 4Q. इसी तरह क्वेश्चन एक होमवर्क दे देते आपको कि Q के जगह पर यहाँ पर माइनस Q है. Q and minus Q with the two point charge body separated by distance L. Find the position, nature and magnitude of third charge so that system is equilibrium. This is होमवर्क फॉर यू. नाउ एप्लीकेशन नंबर टू, नोट कर लीजिए, हो सकता है अगर नहीं ध्यान से सुनाई पड़ा होगा तो. माइनस क्यू और 4Q है, दोनों के बीच का सेपरेशन L है. क्यू को कहां पर रखें, पोजीशन पूछ रहा है, उसका नेचर क्या है और उसका मैग्नीट्यूड क्या है. पोजीशन, नेचर और मैग्नीट्यूड ऑफ थर्ड चार्ज सो दैट सिस्टम इज इक्विलिब्रियम. एप्लीकेशन नंबर थ्री, प्रॉब्लम बेस्ड ऑन मैक्सिमम मिनिमम, बेस्ड ऑन मैक्सिमम एंड मिनिमम. तो एफ इज इक्वल टू होता है के क्यू इन क्यू वन इंटू क्यू टू बाई आर स्क्वायर. फोर्स का फॉर्मूला है जिसमें एफ तो के कॉन्स्टेंट है, इसका मतलब या तो क्वेश्चन चार्ज के वेरिएबल पर होगा या क्वेश्चन पोजिशन के वेरिएबल पर होगा. तो अगर हम चार्ज के वेरिएबल पर लेंगे तो एफ क्यू इज इक्वल टू के कुछ होगा समथिंग, जो भी आया इक्वेशन आएगा, उसके बाद उसको क्यू के टर्म में डिफ्रेंशिएट करेंगे. डिफ्रेंशिएट करने के बाद उसको जीरो करेंगे तो उससे क्यू का कुछ वैल्यू मिलेगा. उसके डबल डिफ्रेंशिएट करेंगे, अगर वो ग्रेटर देन जीरो है तो मिनिमम होगा, लेस देन जीरो है तो मैक्सिमम होगा, इक्वल टू जीरो है तो नाइदर मैक्सिमम नॉर मिनिमम. उसी तरह से पोजीशन पर है, अगर है एफआर है वेरिएबल, आर डिस्टेंस वेरिएबल है, तो एफआर का इक्वेशन निकालेंगे, उसको डिफरेंशिएट करेंगे. एक बार डिफरेंशिएट करने के बाद उसको जीरो कर देंगे. तीसरा स्टेप में जीरो करने के बाद हमको आर का वैल्यू मिलेगा, कुछ भी मिले आर का वैल्यू मिलेगा. तो एफ आर, आर का वैल्यू से पुट कर देंगे एक्स, एफ डबल डैश करेंगे, डबल डिफरेंशिएट करेंगे एक्स, अगर ग्रेटर देन जीरो आ रहा है तो मिनिमम, लेस देन जीरो आ रहा है तो मैक्सिमम, और इक्वल टू जीरो आ रहा है तो नाइदर मिनिमम नॉर
maximum. This is the concept for concept, these two concept, if the problem is given on maximum and minimum. These are the concept. Note this one. I will give you one question. For question 2, capital Q is divided into Q and Q, capital Q minus Q, separated by distance x. Find the value of Q so that force is maximum. ये question हुआ, इसको बनाते हैं, solve करते हैं. Concept यही लगेगा, position charge वाला लगेगा. तो सबसे पहले हम दोनों के बीच का फोर्स निकाल लेते हैं. हमारे पास गिवन क्या है, एक q है, दूसरा है q माइनस q, दोनों के बीच का सेपरेशन है x. तो f इज इक्वल टू क्या होगा, k फॉर्मूला से है, दोनों चार्ज q, ये चार्ज है q माइनस q, और दोनों के बीच का सेपरेशन x स्क्वायर. दिस इज इक्वल टू k बाय x स्क्वायर q q माइनस q स्क्वायर. पहला स्टेप हो गया, f q निकल गया. अब उसको डिफरेंशिएट करेंगे q के टर्म में, डिफरेंशिएटिंग इट विथ रिस्पेक्ट टू q, तो क्या हो जाएगा, df बाय dq, k बाय x स्क्वायर कांस्टेंट है, इसका डिफरेंशिएशन कितना होगा, q इंटू q का डिफरेंशिएशन होगा q, और q स्क्वायर का डिफरेंशिएशन होगा 2q. दूसरा स्टेप हो गया, इसको जीरो करेंगे, df बाय dq इज इक्वल टू जीरो, that is k by x square q minus 2q is equal to 0, or q minus 2q is equal to 0, q बराबर 2q, or q बराबर q by 2. We get that charge and q minus q is also q. We get the value. Different equal to 0 करेंगे हम value मिलेगा. अब हम check करते हैं whether it is maximum or minimum or not. So we take double differentiation, d square m by dq square k by x square, q का डिफरेंशिएशन जीरो, कांस्टेंट है, 2q का माइनस 2, दैट इज माइनस 2k बाय x स्क्वायर लेस देन जीरो, सो f विल बी मैक्सिमम. और मैक्सिमम फोर्स कितना होगा, क्योंकि लेस देन जीरो आया, ये लेस देन जीरो में मैक्सिमम आता है. और मैक्सिमम फोर्स कितना होगा, f मैक्स अगर निकालने दे दिया तो क्या करेंगे, जो फॉर्मूला था k, q का वैल्यू कितना आया, q बाय 2, q माइनस q, इसका वैल्यू q बाय 2 आएगा by x square, यानी k q square by 4x square. This is the maximum value. Application number 3 हुआ. Application number 4, problem based on resultant force. Based on resultant force. क्या होगा? दो फोर्स होगा, मानते हैं एक F1 फोर्स है, दूसरा F2 है, दोनों के बीच का एंगल थीटा है, तो रिजल्टेंट निकालना बहुत आसान है. FR इज इक्वल टू हो जाएगा F1 स्क्वायर प्लस F2 स्क्वायर और प्लस 2 F1 इनटू F2 इनटू cos थीटा का रूट होगा. डायरेक्शन निकालेंगे अल्फा, tan अल्फा इज इक्वल टू हो जाएगा, दूर वाला ऊपर लिखा है F1 sin थीटा बाय F2 प्लस F1 cos थीटा. दिस वन ऑलरेडी टॉट इन स्टैंडर्ड 11 इन वेक्टर. अगर दो या दो से ज्यादा फोर्सेज हो तो एक फोर्स मानते F1 है, दूसरा फोर्स है F2, नीचे की ओर है मानते F2, और तीसरा F3 है, थीटा एंगल बना रहा है, तो इसका एक कंपोनेंट हो जाएगा F3 cos थीटा और दूसरा हो जाएगा F3 sin थीटा. अब x एक्सिस में एक जगह फोर्स लिखेंगे, x एक्सिस में क्या है, F1 है एक, और दूसरा है F3, F3 cos थीटा, और इसको I कर देंगे. फिर y एक्सिस में निकालेंगे, ये पॉजिटिव है ये निगेटिव है, इसलिए f3 sin थीटा माइनस f2 j कर देंगे, तो f इज इक्वल टू हो जाएगा f1 प्लस f3, f रिजल्टेंट इज इक्वल टू cos थीटा i प्लस f3 sin थीटा माइनस f2 j. अगर इसका मैग्नीट्यूड निकालना है तो रूट ओवर fx स्क्वायर प्लस fy स्क्वायर करेंगे, टैन थीटा बराबर निकालना है तो टैन अल्फा बराबर एफ बाई बाई एफ एक्स मॉड, यानी अल्फा इज इक्वल होगा टैन इनवर्स एफ बाई बाई एफ एक्स मॉड.
अब इसमें देखेंगे क्वाड्रेंट भी अगर सिस्टम आ रहा है, दोनों प्लस है तब तो ठीक है, थीटा बराबर अल्फा, अल्फा बराबर थीटा बराबर अल्फा होगा। अगर माइनस प्लस है तो थीटा बराबर पाई माइनस अल्फा होगा। अगर दोनों माइनस है तो थीटा इज इक्वल टू पाई प्लस अल्फा होगा। अगर तो एक प्लस दूसरा माइनस है तो थीटा इज इक्वल टू 2 पाई माइनस अल्फा होगा। अगर अल्फा इज इक्वल टू टाइम इनवर्स एफ वाई बाई एफ एक्स मोड। दिस इज द कॉन्सेप्ट प्रॉब्लम बेस्ड ऑन रिजल्टेंट फोर्स। Now application problem based on resultant force. Three charge body, three point charge body Q minus 2Q, 3Q kept at the vertices of equilateral triangle of side A. Find the net force on 2Q. A, B and C. So force on C due to A. Formula क्या होगा? K, इसका charge Q, इसका चार्ज 2q, माइनस में नहीं लिया जाता है, मॉड लिया जाता है, बाय सेपरेशन a है तो a स्क्वायर। अब हम इस पर फोर्स लगा रहे हैं, ये पॉजिटिव है नेगेटिव है, अट्रैक्शन होगा, अट्रैक्ट कौन होगा, ये अट्रैक्ट होगा, दैट मींस डायरेक्शन विल बी अलोंग सी ए, फोर्स ऑन सी ड्यू टू बी, के फॉर्मूला से इसका 3q इंटू 2q बाय सेपरेशन a स्क्वायर, इसमें प्लस और माइनस है, अट्रैक्शन यही होगा, इसलिए अलोंग दिस डायरेक्शन, अलोंग सी बी, along CD, ये 2q square by a square is 6q, अगर इसको F मान लिया जाए तो इसका तीन गुना ज्यादा है ये 3F, यानी resultant F resultant बराबर क्या होगा, F square plus 3F का whole square plus 2 F square F1 square plus F2 square plus 2 F1 into F2, F into 3F into cos theta, तो दोनों force के बीच में angle कितना है 60 degree है, because it is equilateral triangle, इंटू कॉस 60 का रूट होगा, एफ स्क्वायर 9F स्क्वायर 10F स्क्वायर और प्लस 6F स्क्वायर कॉस 60 हाफ, दो से कैंसिल हो जाएगा, 13F स्क्वायर का रूट होगा, रूट 13F, F का वैल्यू हम जानते हैं कितना है 2K Q स्क्वायर बाय A स्क्वायर इंटू रूट 13, यानी 2 रूट 13 के क्यू स्क्वायर बाई ए स्क्वायर न्यूटन, इस तरह से डायरेक्ट निकाल सकते हैं, डायरेक्शन निकालना डायरेक्शन निकाल लेंगे। तीन फोर्स इसके लिए, इस पेस्ट पर क्वेश्चन के लिए क्वेश्चन दे देते हैं क्लासरूम के लिए, आप घर में पढ़ाई बनाइएगा, क्यू है ये 2q है, ये माइनस 3q है, ये रूट 2q है, साइड ए, फाइंड द नेट फोर्स ऑन 2q, साइड सबका ए है, तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, ये रूट 2 होगा, इस पर बनाइएगा। नाउ आई विल टीच यू the difference between discrete charge and continuous charge. Third topic. लड़का इसी में सबसे ज्यादा कंफ्यूज होता है कि कब हमको कंटिन्यूस समझना कब डिस्क्रीट चार्ज समझना है, तो सबसे पहले हमको समझना है कि कूलम्स लॉ बोलता क्या है, कूलम्स लॉ इज ट्रू फॉर ओनली पॉइंट चार्ज, तो पॉइंट चार्ज इफ Q1, Q2, Q3, .. Qn आर द पॉइंट चार्ज, point charge, then they are discrete charge. They are considered as discrete charge. Discrete charge की तरह इसको behave कर सकते हैं. Application on Coulomb's law. अब उसके बाद अगर हम कब समझेंगे कि हमको discrete charge देना, continuous charge लेना है? मानते कोई इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर ले लिया और उसका चार्ज है क्यू, तो ये सब किसी पॉइंट पर अगर इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना है तो हम पूरे के लिए एक साथ नहीं निकाल सकते हैं, हमको कहीं ना कहीं कंसीडर करना होगा, तो उस केस में क्यू ना निमान करके इसका चार्ज डेंसिटी लैम्डा, अगर लीनियर है तो तीन तरह का कंटिन्यूस होता है, एक होता है लीनियर चार्ज डेंसिटी, चार्ज पर यूनिट लेंथ, चार्ज पर यूनिट लेंथ डिनोटेड बाय लैम्डा, लैम्डा इज इक्वल टू क्यू बाय डीएल, और कूलम पर मीटर, उसे डीक्यू निकाल सकते हैं, डीक्यू इज इक्वल टू लैम्डा डीएल, इस तरह से हम पॉइंट चार्ज का वैल्यू निकाल सकते हैं। दूसरा होता है कंटिन्यूस, जब हम सरफेस के बात करेंगे
मानते कि कोई प्लेट है, इनफाइनाइट लॉन्ग सीट है, स्फीयर है, हॉलो स्फीयर है, सॉलिड स्फीयर, कंडक्टिंग स्फीयर है, हॉलो स्फीयर, थिन सीट है, ये इनफाइनाइट लॉन्ग सीट है, या सॉलिड कंडक्टिंग स्फीयर कॉपर बॉल है, तो सब चार्ज सरफेस पर रहेगा, तो उस समय इसको सरफेस सिग्मा लेंगे, तो इसको कहा जाता है, दूसरा कहा जाता है सरफेस चार्ज डेंसिटी, सरफेस चार्ज डेंसिटी, इट इज डिनोटेड बाय सिग्मा, सिग्मा इज इक्वल टू डी क्यू बाय डी ए, डी क्यू इज इक्वल टू सिग्मा डी ए, इस तरह से हम निकाल सकते हैं। इसका एसआई यूनिट होगा कूलम पर मीटर स्क्वायर। तीसरा वॉल्यूमेट्रिक, अगर पूरा स्फीयर हो, इंसुलेटर सॉल्व प्लास्टिक बॉल हो, तो चार्ज अंदर में भी रहेगा और बाहर में सरफेस पर भी रहेगा, तो ऐसे में इसका चार्ज डेंसिटी, इसको कहा जाता है वॉल्यूमेट्रिक और क्यूबिकल, वॉल्यूमेट्रिक और क्यूबिकल चार्ज डेंसिटी, इट इज डिनोटेड बाय रो, डी क्यू बाय डी वी, एसआई यूनिट कूलम पर मीटर क्यू, डी क्यू इज इक्वल टू रो डी वी। हो गया। इलेक्ट्रिक फील्ड भी एक चैप्टर और टॉपिक पढ़ाते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड थोड़ा सा दे देते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में। चौथा है इलेक्ट्रिक फील्ड इंट्रोडक्शन, फिर बाकी में इंट्रोडक्शन के बाद हम नेक्स्ट क्लास में इसके एप्लीकेशन पर जोड़ देंगे। इलेक्ट्रिक फील्ड पढ़ा रहे हैं, अब समझना कि इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप कैसे होता है। चार्ज से स्टार्ट होता है इलेक्ट्रिक फील्ड, तो एक इम्पॉर्टेंट प्रॉपर्टीज है, अभी हायर क्लासेस में रिलेटिविटी जब समझिएगा, हायर क्लासेस में जैसे बीएससी या एमएससी में जाएगा, तो एक रिलेटिविटी थ्योरी है आइंस्टाइन का, उसके आधार पर पता चलेगा कि कोई चार्ज बॉडी क्यों इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप करता है। वैसे जनरली हम इतना बता सकते हैं कि कोई भी फ्रेम में अगर कोई चार्ज बॉडी इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप करता है, तो दूसरा फ्रेम वाला वही व्यक्ति उसको बोल सकता है कि वो मैग्नेटिक फील्ड भी डेवलप कर रहा है, इसलिए डिपेंड करता है फ्रेम पर। पहला कि अगर कोई क्यू रेस्ट में है तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप करेगा, ठीक है, क्योंकि लाइन्स ऑफ फोर्स होता है इसमें। अगर क्यू यूनिफॉर्म मोशन में है तो इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड दोनों डेवलप करता है, मोशन में है तो। हो सकता है कि कोई फ्रेम सोचे कि इलेक्ट्रिक फील्ड, तो दूसरा बोल सकता है कि मैग्नेटिक, वैसे दोनों डेवलप करता है एक ही साथ। जैसे हम समझा सकते हैं, मानते हैं कि एक इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर के से आई करंट फ्लो कर रहा है, और एक फ्रेम या क्यू चार्ज, ठीक है, क्यू चार्ज मूव कर रहा है एक वी वेलोसिटी से, वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है, और ये फ्रेम भी वी वेलोसिटी से मूव कर रहा है, दूसरा एक रेस्ट में है, एक फ्रेम रेस्ट में, ये फ्रेम रेस्ट में, ये फ्रेम मोशन में भी वेलोसिटी, तो विथ रिस्पेक्ट टू दिस दैट चार्ज बॉडी इज द बेस्ट। तो ये पर्सन बी बोल सकता है कि ये चार्ज बॉडी जो है इलेक्ट्रिक फील्ड ही डेवलप कर रहा है, मतलब अगर ये पाथ चेंज करता किसी कारण, बस इनफाइनाइट लॉन्ग कंडक्टर उसके सामने रख दिया तो पाथ चेंज कर दिया, तो ये बोलेगा कि इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण चेंज हुआ, बिकॉज दिस चार्ज बॉडी इज इन रेस्ट। लेकिन ये रेस्ट में है तो इसके लिए तो ये मोशन में है, तो ये चार्ज बॉडी मूव कर रहा था, इसको लगा कि ये मैग्नेटिक फील्ड के कारण पाथ चेंज कर दिया, क्योंकि इसको लग रहा है मोशन में, तो जो फ्रेम मोशन में समझ रहा है वो बोलता है कि मैग्नेटिक फील्ड डेवलप हो रहा है, और जो फ्रेम बोलता है कि नहीं उसके रिस्पेक्ट में रेस्ट में है तो बोलेगा इलेक्ट्रिक फील्ड में। तो ये इलेक्ट्रिक फील्ड एंड मैग्नेटिक फील्ड डिपेंड ऑन फ्रेम ऑफ रेफरेंस, कि किस फ्रेम में आप हैं, किस फ्रेम में आप सोच रहे हैं। जैसे रेस्ट वाला मोशन का भी बात है कि अगर हम रूम में खड़ा है कोई लड़का के सामने या दीवार के सामने, तो हम अपने आप को रेस्ट में सोच सकते हैं, लेकिन बाहर रोड पर जो मूव कर रहा है कार, उसके रिस्पेक्ट में हम बोल सकते हैं कि हम मोशन में, पीछे होते जा रहे हैं धीरे धीरे। तो ये मोशन और रेस्ट जिस तरह से फ्रेम ऑफ रेफरेंस पर डिपेंड करता है, उसी तरह से इलेक्ट्रिक फील्ड और मैग्नेटिक फील्ड भी रेफरेंस फ्रेम पर ही डिपेंड करता है। क्यू अगर एक्सेलरेटेड है मोशन में, एक्सेलरेशन है मोशन में, तो इसमें इलेक्ट्रिक फील्ड तो डेवलप करेगा ही, चार्ज बॉडी है तो इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप करेगा ही, मैग्नेटिक फील्ड भी डेवलप करेगा, और तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव डेवलप करेगा।
इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा एक और इंपॉर्टेंट, किसी कंडक्टर से जब चार्ज फ्लो कर रहा हो, जैसे इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहा है, करंट जिसको बोलते हैं, तो ये सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड डेवलप करेगा, ओनली मैग्नेटिक फील्ड, नो इलेक्ट्रिक फील्ड, नो इलेक्ट्रिक फील्ड। ऐसे मोशन में है तो इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड दोनों, लेकिन अगर इसमें एक्सलरेट हो या कुछ भी हो, वो सिर्फ मैग्नेटिक फील्ड ही डेवलप करता है। ओके, तो हम अभी इलेक्ट्रिक फील्ड ही पढ़ाएंगे, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में काम देगा। तो हम अभी इलेक्ट्रिक फील्ड ही पढ़ाते हैं। तो व्हाट इज इलेक्ट्रिक फील्ड? रीजन अराउंड द चार्ज बॉडी, रीजन अराउंड द चार्ज बॉडी इन विच अनदर चार्ज बॉडी एक्सपीरियंस एन इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक फील्ड। क्यू इज द चार्ज बॉडी and this is the reason in which another charge body q0 is kept, then it will experience force of that charge body. Similar fashion, the spider ka wave dekhe honge, spider jab wave banata hai to us wave ke andar jab koi dusra fly aakar phansta hai to us vibrate karta hai uske action ke karan, to wo pura wave jo bana hua hai wo spider ka reason hai, aur dusra fly jo hai, dusra charge body hai jo uske andar aakar ke force experience karta hai. Similarly Q0 also will also experience force due to this source charge. This is called source charge. It's called source charge. Charge, and this will is called test charge. It is taken very small. It is taken very small. काफी छोटा लिया जाता है. Very, very small. पूछता है why? If it is taken large. It will have its own electric field. So it will disturb the position of source charge, and we cannot get accurate electric field intensity. Accurate हमको नहीं मिल सकता उसके बाद, cannot get accurate electric field intensity. Numerically electric field intensity क्या होगा? Electric field intensity electrostatic force पर यूनिट टेस्ट चार्ज इज कॉल्ड इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी. ई बराबर एफ बाई क्यू जीरो, लिमिट क्यू जीरो टेंस टू जीरो, मॉड फॉर्म में ई इज इक्वल टू एफ बाई क्यू जीरो, एफ बराबर ई क्यू जीरो, ये फॉर्मूला हुआ. एफ बराबर मास इंटू एक्सेलरेशन होता है, क्योंकि कूलम्स लॉ फॉलो करता है न्यूटन लॉ को, then EQ 0 by m, इसे एक्सेलरेशन हो सकता है. तो किसी चार्ज बॉडी को डिस्टेंस करने में कितना ट्रेवल करेगा ये भी निकाल सकते हैं. s बराबर ut plus half at s square, डिस्टेंस मानते हैं, d a इनिशियल 0 है, half a, e बराबर EQ by m square into t square, तो t is equal to होगा 2md by EQ का रूट होगा. दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला फॉर द टाइम टेकन बाय द चार्ज बॉडी इन द इलेक्ट्रिक फील्ड व्हेन द चार्ज बॉडी इज केप्ट इन रेस्ट और मूविंग. ठीक है, आज इलेक्ट्रिक फील्ड का डी कॉन्सेप्ट दे दिया. अगले लेक्चर में इलेक्ट्रिक फील्ड पर क्या क्या एप्लीकेशन हो सकता है, उसके क्या क्या प्रॉब्लम राइज हो सकता है वो बताएंगे, अगले लेक्चर में बताएंगे. अगर आपको वीडियो लाइक अच्छा पसंद आया, समझ में आएगा, कोशिश कीजिएगा रोक रुक के पढ़ना. अगर दिक्कत होता है वीडियो रोक पॉज कीजिएगा, उसके बाद पढ़िएगा, फिर नोट कर लीजिए, नोट्स भी बना सकते हैं, इससे आपको मदद मिलेगी हमको ऐसा लगता है. अगर अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा.